आज सकाळी 4 वरांसून पोळेच्या ह्या कर्नाटका गेटीच्या ह्या सायडीच्यान जे आसा ज्यो हेवी व्हेकल्स हे ट्रकांक आडोवन दवरलेले आसा. जवळ जवळ आमी पळयता की 60-70 हांगा ट्रक्स आसात आनी तांकां आडोवपाचें नेमकें कारण कित्याक लागून आडयलां हें सांगूना. सकाळ फुडें 4 जे वेगळे वेगळे राज्यांतल्यान ट्रक येयल्ले किंवा हांगच्यान गोंयांसून जे भायर गेल्ले आनी एमटी करून येताले ते सगळे ट्रकां आडोवन दवरलेले आसा. सकाळ फुडें 4 ट्रकवाल्यांक जे आडयले तेंगे उदकाचें, जेवपाचें किंवा टॉयलेटीची खंयचीच वेवस्था करूं ना. माननीय मोदीजी काल गोंयांत आयले तेन्ना म्हणटाले की हांगा भायर शौच करप बंद केल्लें आसा गोंयांत, पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की तांकां नाइलाजान टॉयलेटी खातीर भायर वचपा पडटा. तेंची खावपाची पिवपाची वेवस्था कांय ना आनी कित्याक लागून आडयलां हेंय तांकां खबर ना. सर, आमी हांगा सकाळी सारके 7:45 पावले आमी हांगा. हय. सकाळी 7:45 पावले आमी. सकाळच्या आमी हांगाच उबे आसा. कित्याक लागून आडयलें कितें सांगलें तुमकां? आमकां आतां हेंच्यांनी कर्नाटका पुलिसान सांगलें की गोवा कलेक्टराचे ऑर्डर आसा की गाडी आमकां सोडपाची ना म्हणून हांगा. बरें, कितें फॅसिलिटी केल्या उदकाची, काय खावपाची, facility जेवपाची? काय ना, जेवपा बिवपाची काय ना, उदक सुद्दां ना हांगा. टॉयलेट फॅसिलिटी कितें आहा? काय काय ना, काय ना. काय ना न्ही? काय ना. सकाळचे आमी हांगा उबे आसा, जेवण ना, काय ना अजून पर्यंत. आनी उदक आमच्या कडेन 5 लिटर आसले ते बी सोंपले. ओके, आतां कितल्यांक वचपाचें कितें सांगलां? आता एकटो म्हणटा 9 सोडटले आनी एकटो म्हणटा राती 12 सोडटले म्हणून. तुमी कितले खंयसून येयले आतां? आता आमी कारवार गाडी खाली करून येयल्ले आमी. आं, खाली गाडी? खाली गाडी खाली आसा. वचपाचें आमी गोंयान. म्हाजें घर गोवा, वाळपयचो हांव. हाँ, ओके. कितना टाइम से है आप इधर? सुबह 4 बजे से? क्या बोला पुलिस, क्या बोल के रोका है? वो पता नहीं, वो कोई आ रहा है करके बोला है. हाँ, इसलिए रोका है? हाँ। इधर क्या अरेंजमेंट किया खाने पीने का? खाने पीने का नहीं, हम तो बर्तन गिर्तन सब रखा है, हम तो बना लिया. वो पानी पूछने के लिए गया था, पानी भी नहीं करके ये कर रहा, मना कर रहा है. किसने पानी नहीं दिया? वो उधर गेट पे? बॉर्डर पे। हाँ, बॉर्डर पे. बॉर्डर पे पानी भी नहीं दिया? पानी भी नहीं दिया. और क्या बोला? टॉयलेट का कुछ अरेंजमेंट किया है इधर? टॉयलेट का किधर रहता है भाई? हम अरेंजमेंट तो कुछ बाहर ही नहीं? तो जाना पड़ेगा. टॉयलेट के लिए तो इधर नहीं है. तो पहले इधर पानी, पीने का पानी तो नहीं है, वो तो टॉयलेट विलेट का दूसरा तो हाँ. तो इधर का नहीं है, हर स्टेट में हर वार्ड पे यही प्रॉब्लम है. हम तो हर वार्ड पे जाते हैं ऑल इंडिया में, वो तो किधर गया तो भी वो तो पीने का पानी भी नहीं देते, कहीं नहीं मिल रहे हैं. वो तो क्यों करके बोले तो उधर आरटीओ से नहीं तो उधर चेक पोस्ट वाले से पूछे तो हम भी बाहर से मांग रहे हैं भाई, हम क्या करना है करके बोलते हैं. तो यही बॉर्डर पे वही बोला है. पहले कुछ इन्फॉर्मेशन था इधर रोकेगा करके? वो तो पहले नहीं, मेरे को पता नहीं है. किसी को तो हम पता तो हर हर टाइम आते हैं, वो तो निकलते हैं, वो तो खाली करते ही जाते हैं. हम तो अपना स्पेशली हम अपना इम्पोर्टेंट माल तो रहता है, वो तो हम कभी भी हम तो नहीं रुका है गोवा बॉर्डर पे, पहली बार रुक रहे हैं. वो तो पहले इधर गोवा में अपना कंपनी वाला क्या है उसको भी पता नहीं है, ऐसा है ऐसा है, गाड़ी आ रहा है उसको पता है. वो तो क्यों करके बोलते उसका कंपनी से आदमी उधर आके वो तो लोड भरता है, वो कंपनी वाले को भी इधर का मालूम नहीं है. वो तो गाड़ी आया तो इधर सारा दिन इधर रुकना पड़ता है, इधर क्या है कैसे है करके. तो पहले वो तो मेरे को बताया तो हम तो क्या करना है कैसे करना है, वो तो पहले हम तो इससे पहले अरेंजमेंट करते थे. एडजस्टमेंट करके आराम. अभी आप लोग कितना टाइम से इधर बैठा है? एक घंटा हो गया, एक डेढ़ घंटा हो गया. 1.5 घंटा हो गया? हाँ जी. क्यों रोका करके मालूम है? अब ये सर, ये पुलिस वाले बोले अभी गवर्नमेंट के आदमी है ये, बोले भाई आगे कोई मोदी कोई आने आए हैं, कोई उनका प्रोग्राम चल रहा है, इसलिए खड़ा किया है हम लोग. अच्छा अच्छा अच्छा. अभी इधर चाय नहीं, पानी नहीं, कुछ भी नहीं. अब क्या करेंगे? जंगल में खड़ा कर दिया.